দার্জিলিং, কালিম্পং, আলিপুরদুয়ার এবং জলপাইগুড়ির জেলা নিয়ে নবগঠিত তৃণমূল কংগ্রেসের কোর কমিটির সদস্যদের নিয়ে মিরিক ট্যুরিস্ট লজে উক্ত কোর কমিটির তৃতীয় বৈঠক। দার্জিলিং, কালিম্পং, আলিপুরদুয়ার এবং জলপাইগুড়ির জেলা নিয়ে নবগঠিত তৃণমূল কংগ্রেসের কোর কমিটির সদস্যদের নিয়ে মিরিক ট্যুরিস্ট লজে উক্ত কোর কমিটির তৃতীয় বৈঠক। এর পূর্বে নবগঠিত তৃণমূল কংগ্রেসের কোর কমিটির সদস্যদের নিয়ে আলিপুরদুয়ার জেলা তৃণমূল কংগ্রেসের কার্যালয়ে উক্ত কোর কমিটির দ্বিতীয় বৈঠক হয়েছিল। Jalpaiguri district and Alipurduar district. And myself is the chairman of this newly formed core committee, along with Mohan Sharma, Dr. Saurabh Chakraborty and MP Shanta Chhetri. This committee, along with the core committee members of the Darjeeling Hills, along with LV Rai, chairman, ভাইস চেয়ারম্যান কালিম্পং মিউনিসিপ্যালিটি, ইউথ প্রেসিডেন্ট তৃণমূল কংগ্রেস কাউন্সিলার্স, উই ডিসকাসড এভরিথিং ভেরি এলাবোরেটলি টু থ্রি আওয়ার্স। দার্জিলিং কাজ সারে বাত পর হাম লোক কাজ চর্চা হুই, হিলস কা কুছ কুছ ডেভেলপমেন্ট ওয়ার্ক উসকো লেকে হাম লোক হামারা অনারেবল চিফ মিনিস্টার কে সাথ বাত করেঙ্গে কোর কমিটি, জিটিও কো ভি কুছ কুছ ইম্পর্টেন্ট ইস্যুজ, জো আদমি কা ইস্যুজ হয়, জো হামারা দিদি কে বলো কর্মসূচি হাম লোক সারে সাব ডিভিশন মে হাম লোক কর রা হয়, ও জিটিএ সমষ্টি লেকে 45 জিটিএ সমষ্টিজ হয়, তো উধার মে বহুত সারে ইস্যুজ আ রা হয়, উসকো হল করনে কে লিয়ে হাম লোক জিটিও কো বলেঙ্গে আর অনারেবল সিএম কো ভি হাম লোক উসকা আধার পে এক রিপোর্ট হাম লোক বানায়েঙ্গে, জো বহুত ইম্পর্টেন্ট মুদ্দা হয় হাম লোগো কা, ও এনআরসি ইস্যুজ হয়, এনআরসি ইস্যুজ লেকে হিল তৃণমূল কংগ্রেস এক কমিটি বানা গিয়া আজ, উস কমিটি কা কনভেনার হয় এল বি খাওয়াস, আর তিন লয়ার হয় এক কালিম্পং সে মিস্টার প্রধান আর প্রণয় রায় দার্জিলিং, এ কমিটি হয় আর বিষ্ণু গোলে হয় আর আমরা সতীশ সিং হয়, এ কমিটি সারে বাত লেকে আর ডুয়ার্সে দো রিপ্রেজেন্টেটিভ লেকে বহু জলদি আসাম যায়েঙ্গে, আর আসাম যাকে উধার কা জো পরিস্থিতি 19 লাখ উসমে সে লগভগ 1.8 লাখ আভি উসকো হটানে কে লিয়ে এনআরসি মে হয়, আর 13-14 লাখ হিন্দু আর হিন্দি স্পিকিং বিহারি কমিউনিটি আর মারোই কমিউনিটি কা ভি হয় অ্যাপার্ট ফ্রম মাইনরিটিজ, তো দার্জিলিং হিল মে লগভগ 15 লাখ পপুলেশন হয়, এনআরসি কাজ জো আগর রো বেঙ্গল মে হিল মে আয়ে তো দার্জিলিং মে রহনে কা কোই আদমি ভি নেই রহেগা, বহুত সারে গোর্খা ভাই বহনে সিনিয়র সিটিজেন্স দে উইল বি ড্রিভেন আউট ফ্রম দার্জিলিং হিলস বোথ দার্জিলিং এন্ড কালিম্পং ইনক্লুডিং কাশিয়াং এন্ড দিস মিরিক, সো উই এক্সপ্রেস আওয়ার ডিপ কনসার্ন, হাম লোক মুম্বিন মে যা রা হ্যায় কালিম্পং মে সিটিজেন কনভেনশন হোগা, দার্জিলিং মে সিটিজেন কনভেনশন হোগা 30th অফ দিস মান্থ, কাশিয়াং মে 10 বাজে সে 3 বাজে তক উধার মে সিটিং ডেমোনিস্ট্রেশন হোগা, হাম খুদ আয়েঙ্গে উস ডেপুটেশন মে, এ লেকে হাম লোক বহুত জোর সে ডু অর ডাই সিচুয়েশন মে, আগর হাম লোক কো ডেথ হো তো হো লেকিন এ বঙ্গাল হয় আসাম মে জো হো রা হয় দিস ইজ ভেরি সরি স্টেট অফ অ্যাফেয়ার্স,
तो ये हम बंगाल में कभी होने नहीं देंगे। इसलिए हर घर, हर मोहल्ला, हर पारा, हर समष्टि, सारे जगह में हम लोग बहुत बड़ा ढंग से हम लोग मूवमेंट करेंगे। इसके अलावा हमारा ट्रेड यूनियन फॉर्म होगा इस महीना में 15 तारीख, 27 तारीख मोहन शर्मा जी ही विल बी विजिटिंग, ही इज द चेयरमैन ऑफ द ट्रेड यूनियन लुकिंग आफ्टर टी गार्डन्स, वो एनटीटीसी का कमिटी इधर में बनाएंगे। और हम लोग दोला सेन जो चेयरपर्सन है उसको भी हम लोग अप्रूवल लेंगे और टी गार्डन का अप्रूवल मोहन शर्मा जी दे देंगे, वो हमारा होगा। दो चार मुद्दा आया, कश्यप में एआरटीओ ऑफिस का एक डिमांड आया, ये हम लोग देखेंगे। और भी ऐसा बहुत सारे गोरखा सर्टिफिकेट एक बहुत इम्पोर्टेंट मुद्दा है। एक सर्टिफिकेट लेने के लिए मैजिस्ट्रेट के पास बहुत टाइम बीत जाता है, तो इसलिए हम लोग डीएम को रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारा जो 4 सब डिविजन्स है, 4 सब डिविजन्स में शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल टाइप, ओबीसी सर्टिफिकेट का कैंप साथ में फोकस देके गोरखा भाई बहन का जो गोरखा सर्टिफिकेट उसका भी कैंप बनाया जाए। और 6 महीने का बाद उसका एक्सपायरी हो जाता है, इसलिए सब डिविजन ऑफिस में उसका रिकॉर्ड रहे सर्टिफिकेशन का, तो 6 महीना बाद उसको जोड़ी हो तो उसको रिन्यूअल में भी आ सकता है। और रिन्यूअल के लिए पहले सर्टिफिकेशन रहने से रिन्यूअल के लिए टाइम कमती लाएगा। हम लोग एडमिनिस्ट्रेशन से 3-4 मुद्दा है इम्पोर्टेंट, वो मुद्दा लेके हम डीएम से बात करेंगे। 21st Saturday डीएम शी विल बी कमिंग टू सिलीगुड़ी। हम लोग 2 ब्लॉक में कैंप कर रहा है, ऐसा कैंप ही कर रहा है, फसीदावा एंड खुरीबारी ब्लॉक। उस टाइम में हम हिल का ये सारे इश्यूज रिजॉल्व करेंगे। और कालिम्पोंग का जो इश्यूज है, कालिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट का प्रेसिडेंट से हम मिलेंगे। और हमारा नेक्स्ट मीटिंग हम लोग ए पूजा और पूजा का बाद और काली पूजा का पहले हम लोग डेट अभी ठीक किया अच्छा डेट हम बता देंगे। उस डेट में हम लोग कालिम्पोंग में भी मीटिंग कर रहा है। 30 तारीख कक्षांग में अवस्थान में जा रहा है। वंस इन ए मंथ हम लोग का कोर कमिटी का मीटिंग दार्जिलिंग का एक जगह में नहीं, हम घूम घूम के ये मीटिंग करेंगे। इसके बाद 45 समष्टि में भी हम लोग जाएंगे, आदमी का जो जो प्रॉब्लम्स है, डिमांड्स है, सारे लेके आदमी लोग को साथ में लेके हम लोग आगे बढ़ेंगे। और आज आप लोग जानते हैं ये दार्जिलिंग मिरिक का डेवलपमेंट के लिए बहुत महत्वपूर्ण आज गवर्नमेंट का डिसीजन हुआ, ममता बनर्जी का डायरेक्शन में सारे डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स आया। हमारा लीडर ममता बनर्जी चाहता है कि बहुत जल्दी मिरिक का डेवलपमेंट विजिबल हो, इसलिए मिरिक लेक, मिरिक गार्डन, सारे मिरिक का डेवलपमेंट के लिए हम लोग बहुत सारे कार्यक्रम लिया। एसडीओ साहब ने वो सर्किट वो मिरिक में कर रहा है, बहुत सारे जगह घुमाएंगे। हम लोग चाहता है कि मिरिक बहुत अच्छा एरिया बने। और आज जीटे का जो चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी था मिस्टर चंद्र गुप्ता, उनको साथ में जामुनी और बहुत सारे जीटे का जो प्रोग्राम टूरिज्म का एस्पेक्ट में उसको लेके भी हम लोग का डिस्कशन हुआ। गौतम दा, दार्जिलिंग में अभी एक सिचुएशन क्रिएट हुआ जो टाइगर हिल लेकर पर्यावरण स्थिति सामना करना पड़ रहा है, आप एज ए टूरिज्म मिनिस्टर इस जगह पे देखिए। हम एक मीटिंग लिया था, उसमें टूर ऑपरेटर्स, डीएम, एसपी सारे था। इसके बाद निर्णय हुआ था कालिम्पोंग में एक मीटिंग होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव मीटिंग स्टेक होल्डर लेके, और उधर में फाइनल होगा। तो 300 गाड़ी अलाइवल था, वो अभी 600 किया,
तो 600 का ज्यादा गाड़ी कभी भी टाइगर हिल में उस शॉर्ट टाइम में जाने नहीं सकता है। तो 600 गाड़ी अगर पीक आवर्स में सीजन टाइम में अगर दार्जिलिंग जाए तो हमारा लगता है कि प्रॉब्लम हल हो जाएगा। लेट्स सी व्हाट हैपेंस। आपका टूरिज्म डिपार्टमेंट से दार्जिलिंग का विभिन्न क्षेत्र में जो टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने के लिए क्या क्या तैयारी कर रहा है? देखिए, पहले हम लोग का फोकस है होम स्टेज। ऑलरेडी 293 होम स्टेज हम लोग रजिस्ट्रेशन किए। सीएम ने और अनिल सीएम ने एक मॉडल बनाने के लिए मुझे बोला था, बना है 1.5 लाख करके उसको रिनोवेशन के लिए दे रहा है और उसको हमारा वेबसाइट में हम लोग लिंक देंगे टूरिज्म का और वेस्ट बंगाल टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का। हमारा हर लिटरेचर में टूरिज्म चैप्टर हम लोग बना देंगे। उसमें क्या होगा, टूरिज्म का जो पब्लिसिटी है वो पब्लिसिटी में इनकॉर्पोरेटेड हो जाएगा होम स्टे। और हम लोग चाहता है दुआस और टेराई में लगभग 2200 होम स्टेज है। ये होम स्टेज के हम लोग रजिस्ट्रेशन करके ये होम स्टे को हम लोग एक बड़ा इंडस्ट्री का रूप में हम लोग प्रेजेंट करना चाहता है होल्ड वर्ल्ड के सामने। कल हम अलीपुरद्वार में भी होम स्टे लेके मीटिंग किया, जलपाईगुड़ी डीएम के साथ भी मीटिंग हुआ, दार्जिलिंग भी हुआ और कालिम्पोंग डीएम के साथ भी हम लोग मीटिंग करेंगे। हम लोग काम कर रहा है, सुनिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए उत्कर्ष बांग्ला, हमारा जो टेक्निकल एजुकेशन और जो है वो लोग ट्रेनिंग दिया। 3 दिन का ट्रेनिंग दार्जिलिंग में हुआ और 3 दिन का ट्रेनिंग माल बाजार में भी हुआ। ठीक है।